नमस्कार दोस्तों, तो कैसे आप लोग। दोस्तों आज हम बिल्ड करने वाले हैं एक 80,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड। अब दोस्तों ये पीसी बिल्ड बेस्ड है इंटेल 9 जनरेशन के ऊपर। अब दोस्तों ये पीसी बिल्ड आपको मार्केट में जितना गेम है उन सभी को गेम को आपको 60 FPS प्लस आपको मीडियम टू हाई सेटिंग या फिर अल्ट्रा सेटिंग पे आप खेल सकते हो, या फिर 4K सेटिंग पे भी आप खेल सकते हो। कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। और ये पीसी बिल्ड सिर्फ गेमिंग के लिए। अगर आप सिर्फ गेमिंग, आपका मोटिव सिर्फ गेमिंग है तो ये बिल्ड आपके लिए है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट कंपोनेंट हमने चूज किया इंटेल कोर i5 9600 के। अब दोस्तों ये प्रोसेसर बेस क्लॉक 3.7 गीगाहर्ट्ज तक आता है और आपको बूस्ट कर सकता है 4.6 गीगाहर्ट्ज, और इसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हो। मैं मानता हूँ 5 गीगाहर्ट्ज तक हिट करना कोई भी मुश्किल बात नहीं होगा। और 6 थ्रेड के साथ आता है 95 वाट TDP आपको देखने में मिल जाता है। बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग आपको ऑनलाइन ऑफलाइन 90,000 में इजीली आपको मिल जाएगा ऑनलाइन ऑफलाइन पे। और इसके साथ कोई स्टॉक कूलर नहीं आता है, तो इसलिए मैंने लिक्विड कूलर भी ऐड किया है। तो लिक्विड कूलर बात करते हैं अभी नेक्स्ट कंपोनेंट की। तो नेक्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया है लिक्विड कूलर। तो लिक्विड कूलर कोलन मास्टर का 120L 8GB लिक्विड कूलर हमने चूज़ किया है। तो 120 mm का रेडिएटर आपको देखने को मिल जाता है इसके साथ साथ, और आज भी आपको कूलर देखने को मिल जाता है। बात करें इसके प्राइसिंग के ऑनलाइन ऑफलाइन 4800 में इजीली मिल जाएगा। ठीक है, तो इस प्रोसेसर को चलाने के लिए हमने मदरबोर्ड चूज़ किया Asus ROG Strix B365 मदरबोर्ड। गेमिंग मदरबोर्ड 9 जनरेशन को सपोर्ट करता है। और बात करें हमारे इंटेल बिल्ड की, तो बिल्ड में तो इतना रैम की हाई स्पीड रैम की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं 2600 मेगाहर्ट्ज़ की तो ये मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग 12,200 में इजीली ऑनलाइन ऑफलाइन में मिल जाएगा और 64 GB तक ये सपोर्ट करता है। और बात करें इसके नेक्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया कॉर्सर का एवेंजर्स 8GB की 2 DDR4 8GB का स्टिक्स और 24 मेगाहर्ट्ज़ का ये रैम देखने को मिल जाता है। बात करें इसकी ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइसिंग की, तो ऑनलाइन ऑफलाइन प्राइसिंग आपको 6400 में इजीली मिल जाएगा। और बात करें हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट या फिर SSD हमने चूज़ किया गीगाबाइट का 240GB SSD। आपको ये ऑनलाइन ऑफलाइन पे 240GB और 2400 में इजीली मिल जाएगा। और तो आपको काफ़ी अच्छा आपको परफॉर्मेंस देने वाला ये SSD। तो SSD आपको एक लगवा लेना, ठीक है। और बात करें हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट हमने चूज़ किया 1TB सीगेट का 1TB हार्ड डिस्क। तो हार्ड डिस्क हमने चूज़ किया ऑनलाइन ऑफलाइन आपको 2800 में इजीली मिल जाएगा, ठीक है। और बात करें हमारे गेमिंग कंप्यूटर की जान, तो 80,000 होते के नाते मैंने चूज़ किया गैलेक्सी का GeForce GTX 1660 Ti 6GB DDR6 के साथ आता है। बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो ऑनलाइन ऑफलाइन पे 22,500 में इजीली मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी आपको ये गेमिंग प्रोवाइड कर देगा और काफ़ी बढ़िया गेमिंग कर सकते हैं। और इन सब को चलाने के लिए हमने चूज़ किया कूलन मास्टर का मास्टर वाट MB 550 वाट का 80+ बोन सर्टिफिकेशन के साथ के साथ आता है। और बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो 4400 में इजीली मिल जाएगा और काफ़ी फ्यूचर प्रूफ है, आपको ये देखने को मिल जाता है, ठीक है। और बात करें हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करें एनटेक का डार्क एवेंजर कैबिनेट। तो गेमिंग कैबिनेट हमने चूज़ किया एनटेक का डार्क एवेंजर। और बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग को 6600 में मिल जाता है। और सामने का साइड आपको 3 8GB फैन, 2 नॉन 8GB और 1 8GB फैन प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है। बात करें इसके बैक साइड पे एक 120 mm का फैन देखने को मिल जाता है जो कि इंस्टॉल है। और बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो ऊपर के प्राइसिंग 6600 में मिल जाता है। और बात करें इसके ऊपर साइड पे आपको 120 mm का 3 फैन लगा सकते हैं, या फिर 240 का 2 फैन, या फिर 360 mm का एक रेडिएटर लगा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया फुल साइड टेम्पर्ड कैबिनेट है। और इसको आपको कोई भी ग्राफिक्स कार्ड, बड़ा से बड़ा ग्राफिक्स कार्ड लगा सकते हैं, कोई भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। और फुल ATX आपको ये कैबिनेट देखने में मिल जाता है। काफ़ी सुंदर सा कैबिनेट है, आपको एनटेक का देखने को मिल जाता है। तो काफ़ी ओवरऑल ये हमारे बिल टोटल हमारे कॉस्ट पड़ता है 81,000, ठीक है। तो 81,000 के अंदर ये आपको एक बीस्ट देखने को मिल रहा है जो काफ़ी अच्छी आपको गेमिंग करवा देगा, ठीक है। और 8GB की भी है और इस कैबिनेट पे देखने में भी काफ़ी अच्छा और काम करने में काफ़ी अच्छा है। तो गाइस ये बिल्ड आपके लिए, अगर आप सिर्फ गेमिंग ही करना चाहते हो, सिर्फ गेमिंग, और ये गेम आपके लिए है। और ये बिल्ड आपके लिए मार्केट में जितना गेम है आपको ये सपोर्ट करेगा ये आपको पीसी बिल्ड। तो गाइस वीडियो पसंद है वीडियो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना। और वीडियो पसंद आए तो कमेंट करना आप नेक्स्ट वीडियो किसके बारे में चाहिए। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो पे। तो गाइस चलिए बाय बाय।